Good morning, students. Students, see chapter Indigo, page number 47 from months past, right? So, students, in the previous class, you see that Gandhiji was very impressed by Rajkumar Shukla, the poor peasant from Champaran. And finally, Gandhiji said that I have to be in Calcutta on such and such a date. Come and meet me and take me from there. Means finally Gandhiji takes the decision that he went to Champaran with Rajkumar Shukla. So let's start the chapter. Students, months passed. Shukla was sitting on his haunches at the appointed spots in Calcutta. Means as Gandhiji told Shukla, wo us samay pa wahan pa maujood tha at the appointed spot. What did mean by appointed? स्टूडेंट जो वर्ड है अपॉइंटेड, जैसे हम कहते हैं यार हमने किसी से अपॉइंटमेंट ले रहे हैं, मींस अपॉइंटमेंट हम लेते हैं का मतलब है कि ऑलरेडी एक टाइम डिसाइड हो जाता है. सो ऑलरेडी डिसाइडेड मींस अपॉइंटेड, राइट, जो पहले से ही तय कर लिया गया हो, दैट इज नोन एज अपॉइंटेड. सो स्टूडेंट्स, ऑलरेडी डिसाइडेड बाय गांधी जी. सी, months past, Shukla was sitting on his haunches at the appointed spot in Calcutta. Spot means place in Calcutta. When Gandhi arrived, he wanted till Gandhi was free. When Gandhi arrived, Gandhi ji wahan par aaye, he wanted till Gandhi was free. Then the two of them boarded a train for the city of Patna. Means that was the moment when Gandhiji went with Rajkumar Shukla to Champaran. Then the two means Gandhiji and Rajkumar Shukla boarded a train. Boarded means sawar ho gaye wo log, got on for the city of Patna in Bihar. There Shukla led him to the house of a lawyer named Rajendra Prasad, who was later became the student. Ye wahi Rajendra Prasad hain jo baad mein chal ke hamare apne, I think you heard this thing or studied this thing in SS, that Rajendra Prasad is the first president of independent India, right? So ye wahi Rajendra Prasad hai jo by profession ek advocate bhi the. Rajendra Prasad was out of town. Dekhiye, Rajendra Prasad who later became the president of the Congress party and of India, right, jo India ke president bhi bane baad mein. Now see, Rajendra Prasad was out of town, but the servants knew Shukla as a poor yeoman who pestered their master. देखिए, but the servants knew Shukla as a poor yeoman. लेकिन जो उसके servants थे Rajendra Prasad के, वो इसको Rajkumar Shukla को क्या समझते थे? That he is a poor yeoman. What do you mean yeoman? कि ये कोई छोटा मोटा जमीदार है. A small landlord is known as yeoman, right? Small landlord is known as yeoman who pestered their master. जो कि क्या करता है, उनका जो मास्टर, उनका मास्टर कौन है, उनका मालिक कौन है? राजेंद्र प्रसाद. सो हियर द मीनिंग ऑफ पेस्टर्ड इज ट्रबल्ड. हु ट्रबल्ड राजेंद्र प्रसाद देयर मास्टर टू हेल्प द इंडिगो शेयर क्रॉपर्स. मींस दैट शेड ऑफ परसेप्शन मेड बाय द सर्वेंट्स. सर्वेंट यू नो वेरी वेल, अभी लास्ट चैप्टर रेड ट्रैप में हमने सर्वेंट का सिनोनिम पढ़ा था, बड़ा डिफरेंट यूनिक वर्ड था, वैलेट, राइट, वही वैलेट वर्ड है ये. So they let him stay on the grounds with his companion Gandhi, whom they took to be another peasant. उन्होंने गांधी जी को भी दूसरा peasant समझ लिया, किसान समझ लिया. Took to means whom they took to. अगर आप किसी चीज को took to कर रहे हो, means क्या है? Thought. You are thought about something means आप किसी चीज को सोच रहे हो, आप किसी चीज को considered कर रहे हो, means took to be another peasant. But Gandhi was not permitted to draw water from the well. But Gandhi was not permitted to draw water means was not permitted to draw. Permitted means, students, here the meaning of permitted is allowed. Here the meaning of permitted is allowed to draw water from the well. To draw water, here the meaning of draw is take out, khinchna. Here the meaning of draw is take out, khinchna water from the well. कि भाई ये भी कोई किसान है और इसलिए उन्होंने इसको allow किया. From the well, lest some drops from his bucket
पॉल्यूट द एंटायर सोर्स. एंटायर सोर्स क्या है? कुआ है. फ्रॉम हिज बकेट पॉल्यूट द, पॉल्यूट मीन्स मेक इम्प्योर समथिंग, राइट, किसी चीज को इम्प्योर कर देना. द एंटायर सोर्स, एंटायर मीन्स कंप्लीट सोर्स. जैसे आपने पता होगा जब हमारा देश आजाद नहीं हुआ था, प्री इंडिपेंडेंस की मैं बात कर रहा हूँ, उस समय हमारे यहाँ अनटचेबिलिटी की प्रॉब्लम थी. हम एक चैप्टर भी पढ़ेंगे आगे गोइंग, जिटकाला साइन बामा, उसमें जो सेकंड पार्ट आएगा उसमें भी ये इश्यू आएगा अनटचेबिलिटी का, बामा के पार्ट में, राइट. सो उस समय अनटचेबिलिटी की प्रॉब्लम थी, मीन्स पीपल आर थिंकिंग अबाउट अनटचेबिलिटी एंड दैट विल बी स्प्रेड अप इन द सोसाइटी. हाउ डिड दे नो दैट ही वॉज नॉट एन अनटचेबल? अब देखिए क्या हुआ. फाइनली गांधी डिसाइडेड टू गो फर्स्ट टू मुजफ्फरपुर विच वॉज एन रूट टू चंपारण. तो गांधी जी ने, देखिए गांधी जी इज अ वेरी वाइज पर्सन, फाइनली ही डिसाइडेड दैट फर्स्ट ही गो टू मुजफ्फरपुर विच वॉज एन रूट टू चंपारण. एन रूट होता है, एन रूट मीन्स ऑन द वे, एन रूट मीन्स ऑन द वे, मतलब जो चंपारण के रस्ते में पड़ता था. जैसे आप दिल्ली जा रहे हो, रेवाड़ी से आप दिल्ली जा रहे हो, तो जो गुरुग्राम है वो एन रूट है, राइट, एन रूट टू दिल्ली. जब आप रेवाड़ी से दिल्ली जा रहे हो तो गुरुग्राम इज एन रूट टू दिल्ली, राइट. इसी तरीके से जब आप चंपारण जा रहे हो तो मुजफ्फरपुर इज एन रूट टू चंपारण. अब नाउ द क्वेश्चन इज दैट व्हाई गांधी जी वांट टू वेंट टू मुजफ्फरपुर, राइट. नाउ सी, टू ऑब्टेन मोर कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट कंडीशन देन शुक्ला वॉज कैपेबल ऑफ इम्पार्टिंग. बिकॉज गांधी जी वॉन्ट टू डू सम रिसर्च पार्ट ऑन दैट, कि भाई वट एवर द इंफॉर्मेशन गिवन बाई शुक्ला इज ट्रू और नॉट, राइट. टू ऑब्टेन मोर कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट कंडीशन देन शुक्ला वॉज कैपेबल ऑफ. कैपेबल ऑफ मीन्स एबल टू. इम्पार्टिंग, वट इज माई इम्पार्टिंग? स्टूडेंट्स द मीनिंग ऑफ इम्पार्टिंग इज गिविंग, राइट. ही अकॉर्डिंगली सेंट ए टेलीग्राम टू प्रोफेसर जे बी कृपलानी. ही अकॉर्डिंगली सेंट ए टेलीग्राम टू प्रोफेसर जे बी कृपलानी. उन्होंने प्री प्लानिंग कर ली थी, एंड प्लानिंग पार्ट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है. इफ यू आर डूइंग द प्लानिंग पार्ट सो इट विल बी ईजियर फॉर अस टू मैनेज ऑल द थिंग्स, राइट. तो गांधी जी ने पहले ही प्लानिंग कर ली थी और टेलीग्राम भी सेंड कर दिया था एक प्रोफेसर को, द नेम ऑफ द प्रोफेसर जे बी कृपलानी ऑफ आर्ट्स कॉलेज इन मुजफ्फरपुर, होम ही हैड सीन एट टैगोर शांति निकेतन स्कूल. द ट्रेन, प्लीज टर्न ओवर द पेज. Arrived at midnight. Now see, 15th April 1917. Kiplani was waiting at the station with a large body of students. Large body of. What do you mean? Large body of students. Here the meaning of body of means a group, right? Ek samuh. Gandhi stayed there for 2 days in the home of Professor Malkani, a teacher in a government school. It was an extraordinary thing in those days. It was an extraordinary thing. Students, the meaning of extraordinary is rare thing, right? उस समय पर ये जो चीजें होती थी ना, it's very rarely happened, right? वहां पर रुके गांधी जी 2 दिन के लिए, जो कि प्रोफेसर मलकानी जो टीचर थे गवर्नमेंट स्कूल में. एंड गांधी कमेंटेड. नाउ सी, गांधी जी ने कमेंट करा, मीन्स पास्ट कमेंट इज नॉट एज कमेंटेड. क्या पास किया? इट वॉज एन एक्स्ट्रॉर्डनरी थिंग इन दोज डेज. क्या? फॉर ए गवर्नमेंट प्रोफेसर टू हार्बर ए मैन लाइक मी. इट्स ए शॉर्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट फ्रॉम गांधी जी टू प्रोफेसर मुल्कानी. फॉर ए गवर्नमेंट प्रोफेसर टू हार्बर ए मैन. हार्बर मीन्स स्टूडेंट्स, जैसे कोई शिप पोर्ट के ऊपर हार्बर करता है, मीन्स शरण लेता है, तो हार्बर का सिनोनिम क्या बन जाता है? गिव शेल्टर, राइट. गिव शेल्टर मीन्स हार्बर ए मैन लाइक मी, कि मेरे जैसे इंसान को शरण दी. इन स्मॉलर लोकैलिटीज द इंडियंस वर अफ्रेड टू शो सिंपैथी फॉर एडवोकेट्स ऑफ होम रूल. व्हाट डू यू मीन एडवोकेट्स? हियर द मीनिंग ऑफ एडवोकेट्स इज चैंपियंस ऑफ होम रूल. नाउ सी, द न्यूज ऑफ गांधीज एडवेंट एंड ऑफ द नेचर ऑफ हिज मिशन. The news of Gandhi's advent. What do you mean by advent, students? Students, the meaning of advent is arrival. Right, beta? The meaning of advent is arrival.
advent and of the nature of his mission spread quickly through Muzaffarpur. Advent and of the nature of his mission. Dhyan se suniyega. The news of Gandhi's advent. Here the meaning of advent is arrival. Right. Jo unka arrival tha. And of the nature of his mission. Nature means kind of his mission. Mission means jo unka kaam tha, work tha. Spread quickly through Muzaffarpur and to Champaran. Bahut teji se aag ki tarah phail gaya. Ki ek Gandhi naam ka person wahan pe arrived hua hai. And what would be the result of it? What would be the reaction of it? That sharecroppers from Champaran begin arriving on foot and by convince to see their champion. Convince means here the meaning of convince is transport, right? Transport to see their champion. What do you mean champion? Here the meaning of champion is supporter. Ki unka masiha, unka himayati, unka supporter aa gaya, right? Muzaffarpur lawyers called on Gandhi. Muzaffarpur lawyers called on Gandhi to brief him. Briefing means you are briefing something to someone, means you are giving summary or short description of something, right? So give summary or short description of something is known as brief. Unhone pura jo hai pure case ko bataya Gandhi ji ko, and they frequently means aksar, oftenly, represented. Oftenly synonym hai frequently ka, likh lijiye aap. Frequently means oftenly. Represented his peasants group in court. They told him about their cases and reported the size of their fee. और उन्होंने बताया कि हम ऐसे ऐसे इसको टैकल कर रहे हैं, हैंडल कर रहे हैं और ये फीस हम चार्ज करते हैं. जब गांधी जी ने फाइनली, व्हेन गांधी जी लिसन ऑल द थिंग्स, सो सी द रिएक्शन ऑफ गांधी जी टूवर्ड्स द लॉयर्स, क्योंकि वो लोग एक्सप्लॉइट कर रहे थे उनको, पीजेंट्स को, इतनी ज्यादा फीस उनसे ले रहे थे फ्रॉम दीज टाइप ऑफ पुअर पीजेंट्स. सी द रिएक्शन ऑफ गांधी जी. Gandhi ji chided the lawyers for collecting big fee from the sharecroppers. Gandhi ji chided the lawyer. What do you mean chided? Students, the meaning of chided is rebuked. Kisi ko lataad marna, daant phatka, right? Unko daata ki tum itni big fees lete ho from the big fee from the sharecroppers. He said, kya bole Gandhi ji? See the statement said by Gandhi ji. I have come to the conclusion that we should stop going to law courts. Means I should come to the conclusion means decision. I have come to the decision that we should stop going to law courts. Taking such cases to the courts does little good. Bola kya fayda hai iska? There is no need of it. Gandhi ji ne gusse mein ye baat kahi. Where the peasants are so crushed. Kya fayda hai? Means what is the benefit of it? Where the peasants are so crushed. Crushed means unko dabaya ja raha hai. कुचला जा रहा है. मींस कुचले का मतलब यहां पे ये कि रिड्यूस टू पॉवर्टी, और गरीब करा जा रहा है. एंड फियर स्ट्राइकन, और उनके अंदर फ्राइट एंड डर भी डाला जा रहा है. मींस उनको गरीब भी किया जा रहा है. एंड दे आर फियर स्ट्राइकन मींस दे आर फ्राइट एंड डरे हुए हैं. किससे? इन दैट सेंस लॉ कोर्ट्स आर यूजलेस. इस तरीके से तो ये जो कोर्ट्स हैं, इट इज जस्ट ए फॉर्मेलिटी, दे आर यूजलेस. Now the next word said by Gandhi ji bole, the real relief for them is to be free from fear. The real relief means if we want to do really something for these type of poor peasants, the real relief, real relief means comfort, is to be free from fear. To hame inko dar se jeet hasil karwani hogi, right? Most of the arable land in the Champaran district was divided into large estates. Most of the arable land in the Champaran. What do you mean arable? Students, जब land के लिए arable word use होता है, तो जो आपने tilling word सुना होगा, tilling word होता है, ठीक है ना? जो tilling मतलब, और simple बोलूँ तो cultivated, जो जोतने लायक जमीन होती है, जिसको हम जोतते हैं, means the land fit for cultivating or land fit for tilling. तो उन्होंने कहा मोस्ट ऑफ द जो कल्टीवेटिंग लैंड है इन द चंपारण डिस्ट्रिक्ट वाज डिवाइडेड इनटू लार्ज एस्टेट्स. सी, डिवाइडेड इनटू लार्ज एस्टेट्स बाय इंग्लिशमैन एंड वर्क्ड बाय इंडियन टीनेंट्स. एस्टेट्स क्या होते हैं? एस्टेट्स आपने सुना होगा, हुड्डा है हमारे यहां हरियाणा,
आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी हुड्डा, जिसके सेक्टर्स होते हैं आपने सुना है, वहाँ होता है एस्टेट ऑफिसर होता है, एस्टेट वही वर्ड है ये, क्योंकि एस्टेट जो वर्ड है वो जागीर के लिए यूज़ करा जाता है, एस्टेट वर्ड इज नोन फॉर जागीर, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हैं लैंडेड प्रॉपर्टीज नोन एज एस्टेट्स, राइट, लैंडेड प्रॉपर्टीज नोन एज एस्टेट, लिख लीजिए इसको, ये बड़े इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, एस्टेट्स ऑन बाय इंग्लिश मैन एंड वर्क बाय इंडियन टीनेंट्स, टीनेंट्स वही फार्मर्स, फार्मर्स को टिलर्स भी बोलते हैं, पीजेंट्स भी बोलते हैं, द चीफ कमर्शियल क्रॉप वॉज इंडिगो, सी चैप्टर का नेम आ रहा है, टाइटल आ रहा है, सी टाइटल आ रहा है, मैंने आपको बताया था इंडिगो मीन्स नील, द चीफ कमर्शियल क्रॉप वॉज इंडिगो, राइट। अब इंडिगो मैंने आपको बता रखा है, इंडिगो क्या है, मैंने आपको बताया भी था, द इंडिगो इज ए सच मीन्स सच टाइप ऑफ क्रॉप दैट प्रोड्यूसेस ए ब्लूइश पर्पल कलर, राइट, दैट इज नोन एज इंडिगो। नाउ सी स्टूडेंट्स, सी द चीफ कमर्शियल क्रॉप, चीफ कमर्शियल क्रॉप, कमर्शियल क्रॉप मीन्स कैश क्रॉप, राइट, विच विल बी कन्वर्टेड इन टू कैश, वॉज इंडिगो, द लैंडलॉर्ड्स कंपेल्ड ऑल टीनेंट्स, द लैंडलॉर्ड्स कंपेल्ड ऑल, वर्ड में कंपेल्ड, कंपेल्ड मीन्स फोर्स्ड, मीन्स जो लैंडलॉर्ड्स थे वो फोर्स करते थे सभी टीनेंट्स को, पीजेंट्स को, टू प्रॉन 320 और 15% ऑफ देयर होल्डिंग्स विद इंडिगो, मीन्स जो टोटल लैंड है उसका जो 15% एरिया है उसके ऊपर जो है, होल्डिंग मीन्स लैंड और फील्ड, राइट, विद इंडिगो एंड सरेंडर द एंटायर इंडिगो, एंड सरेंडर द एंटायर, एंटायर मीन्स कंप्लीट इंडिगो, मतलब वो इतने परसेंट पे उसकी खेती करेंगे और जो भी प्रोडक्शन होगा टोटल प्रोडक्शन को वो रेंट के रूप में दे देंगे। अब उस समय इंडिगो की जो फसल है इट्स ए कमर्शियल क्रॉप, उसके अच्छे दाम मिलते थे, मतलब उनसे काम भी करवा लिया और उसके एक भी पैसे ना दिए, उसको रेंट के रूप में कि भाई जो तुम हमारी जमीन को यूज कर रहे हो, काम कर रहे हो, उसके रेंट के रूप में वो लोग इंडिगो फसल को करवा लेते थे उनसे, राइट, इंडिगो हार्वेस्ट एज रेंट, मीन्स एक भी रुपया उनको नहीं मिलता था। दिस वॉज डन बाय लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट, दिस वॉज डन बाय लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट, लॉन्ग टर्म मीन्स स्टूडेंट्स द मीनिंग ऑफ लॉन्ग टर्म इज फॉर ए लॉन्ग पीरियड कॉन्ट्रैक्ट, प्रेजेंटली द लैंडलॉर्ड्स लर्न दैट जर्मनी हैड डेवलप्ड, उसी समय देखिए देयर इज अ न्यूज ऑल्सो बी देयर, द जर्मनी हैड डेवलप्ड सिंथेटिक इंडिगो, सिंथेटिक जो वर्ड होता है दैट विल बी यू कैन से केमिकल, केमिकल को सिंथेटिक बोलते हैं इंडिगो, एंड दे आर अपॉन ऑब्टेंड एग्रीमेंट्स फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स टू पे दैम कंपनसेशन, एग्रीमेंट्स फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स टू पे दैम कंपनसेशन, व्हाट डू यू मीन बाय कंपनसेशन स्टूडेंट्स, द मीनिंग ऑफ कंपनसेशन इज यू कैन से जैसे हम कहते हैं ना मुआवजा, कंपनसेशन मीन्स मुआवजा, यू कैन से आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो अगर इकोनॉमिकल टर्म में बोलो तो मेकिंग गुड द लॉस, राइट, मेकिंग गुड द लॉस इज ऑल्सो नोन एज कंपनसेशन फॉर बींग रिलीज फ्रॉम द 15% अरेंजमेंट, मीन्स दैट इज द मेन कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द पुअर शेयर क्रॉपर्स एंड लैंडलॉर्ड, एंड दैट कॉन्फ्लिक्ट विल बी रेज्ड बाय हुम, रेज्ड बाय महात्मा गांधी बिकॉज ही इज ए एजुकेटेड पर्सन, द शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट, नाउ सी The share cropping arrangement was irksome to the peasants. और जो ये मतलब ये जो व्यवस्था बैठा रखी थी, जो सिस्टम बैठा रखा था ना, दैट वॉज इरिक्सम, इरिक्सम मीन्स ट्रबलसम, वो किसानों को परेशानी में डालने वाला था, मुसीबत में डालने वाला था, एंड मैनी साइंड विलिंगली, और बेचारे वो इलिटरेट फार्मर्स थे और उन्होंने विलिंगली, विलिंगली मीन्स एग्रीइंगली, राइट, एग्रीइंगली साइन कर दिए थे, दोज हु रजिस्टर्ड, कुछ ने साइन कर लिए थे विलिंगली, जिन्होंने रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड मीन्स अपोज्ड, जिन्होंने विरोध किया था उनका क्या हुआ, एंगेज लॉयर्स द लैंडलॉर्ड्स हायर्ड थग्स, द लैंडलॉर्ड्स हायर्ड थग्स, थग्स मीन्स व्हाट डू यू मीन थग्स स्टूडेंट्स, थग्स जो वर्ड है ना वो ठग को, डकेत को बोलते हैं थग्स, राइट, रॉबर्स, मसल्समैन आर नोन एज थग्स, मीनवाइल द इंफॉर्मेशन अबाउट सिंथेटिक इंडिगो रीच द इलिटरेट पीजेंट, इसी बीच जब ये सब सिस्टम चल रहा था,
ये इंफॉर्मेशन सिंथेटिक इंडिगो की किसके पास पहुंची? इलिटरेट पीजेंट्स के पास पहुंची. इलिटरेट मैंने अभी बताया आपको, नॉट एजुकेटेड, एंड दे वांटेड देयर मनी बैक. तब उनको थोड़ी सी कॉन्शियसनेस आई और वो लोग, उनको लगा कि भाई दिस इज नॉट राइट, एंड फाइनली दे वांट देयर मनी बैक. स्टूडेंट्स, जब ये सारा एपिसोड, ये सारे सिचुएशन सरकमस्टांसेस जब चल रहे थे, एट दैट टाइम एट दिस पॉइंट गांधी अराइव्ड इन चंपारण. उस समय जो गांधी जी हैं वो चंपारण में पहुंचे जब ये सिस्टम पूरा वहां पे चल रहा था. मीन्स दैट इज वुड बी द टर्निंग पॉइंट ऑफ द स्टोरी. नाउ गांधी, व्हाट गांधी डिड, ही बिगेन बाय ट्राइंग टू गेट द फैक्ट्स. मीन्स गांधी वॉन्ट टू ट्राई टू गेट द फैक्ट्स. सो व्हाट सॉर्ट ऑफ स्टेप्स टेकन बाय गांधी जी, सी फर्स्ट ही विजिटेड द सेक्रेटरी ऑफ द ब्रिटिश लैंडलॉर्ड एसोसिएशन. सबसे पहले ब्रिटिश लैंडलॉर्ड एसोसिएशन के सेक्रेटरी से मिले वो. द सेक्रेटरी टोल्ड हिम दैट दे कुड गिव नो इन्फॉर्मेशन टू एन आउटसाइडर, कि हम बाहर के इंसान को जो है, आउटसाइडर को हम इंफॉर्मेशन नहीं देते. नाउ यू जस्ट अज्यूम इट, थिंक इट, कि आपके अगर इंडिया के अंदर आप, मनी मीन्स आप किसी और स्टेट में जा रहे हो, वहां आपको बोले आप आउटसाइडर हो, तो आप उसको यही कहोगे कि आई एम एन इंडियन. How you can say that I'm an outsider? I'm not a native of another country like Sri Lanka or Pakistan. So now see the reaction, see the answer given by Gandhiji. जब गांधीजी को outsider कहा उसने, तो गांधीजी answered that he was no outsider. He was no outsider. Right? Now second गांधीजी किससे मिले, देखिए. Next गांधी called on the British official commissioner of the Tirhut division in which the Champaran district lay. The commissioner गांधी reports. Now see गांधी reports reaction. Proceeded to bully me and advised me forthwith to leave Tirhut. Now देखो commissioner ने क्या कहा. Proceeded to bully. Proceeded means moved forward. Right? जैसे कोर्ट में जज बोलता है ना, कि लॉयर से बोलता है, एडवोकेट से, कि भाई कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए. तो मैंने क्या बोला उसको, मूव्ड फॉरवर्ड. राइट स्टूडेंट्स, सो हियर द मीनिंग ऑफ प्रोसीडेड इज मूव्ड फॉरवर्ड, कि आगे बढ़े क्या करने के लिए, टू बली. बली हियर द मीनिंग ऑफ बली इज फ्राइटेंड, धमकाना. वो आगे बढ़े, डराया. बली मी, बली मीन्स गांधी जी कह रहे मुझे डराया, और डराने के बाद एडवाइज्ड मी, मुझे सलाह दी, फोर्थविथ टू लीव त्रिहित, कि तुम इस जगह को छोड़ के चले जाओ. मींस दिस दैट टाइप ऑफ रिएक्शन, दैट टाइप ऑफ बिहेवियर फेस्ड बाय गांधी जी इन चंपारण. राइट, बट यू नो दैट गांधी जी इज फुल ऑफ करेज एंड डिटर्मिनेशन. और मैंने आपको थीम में बताया भी था, इफ एनी वी हैव टू फेस चैलेंजेस एंड डिफिकल्टीज विद डिटर्मिनेशन एंड करेज, फाइनली